एक किसान था जो रोज रोज अमरूद खाकर ऊब गया। उसने सोचा, इस साल कुछ नया करते हैं। तो उसने सेब के पेड़ लगाए और खूब पानी दिया। कुछ ही महीनों में पेड़ लाल लाल सेबों से भर गए। किसान ने टोकरी में सेब तोड़े और बाजार बेचने ले गया। सारे सेब बिक गए और किसान ने ढेर सारा पैसा कमाया। लेकिन तभी एक शरारती बंदर सेब के पेड़ों पर नजर गड़ाए बैठा था। जैसे ही किसान बाजार गया, बंदर ने सारे सेब हड़प लिए। किसान जब लौटा तो पेड़ों पर एक भी सेब नहीं था। बेचारा किसान रो पड़ा और बोला, अरे, तुमने सब्सक्राइब क्यों नहीं किया?